हेलो एवरीवन, दिस इज संदीप कुमार, इकोनॉमिक्स फैकल्टी एट शिवज्योति एजुकेशन ग्रुप कोटा. आई वेलकम यू ऑल इन द इकोनॉमिक्स क्लास. सो टुडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट चैप्टर नंबर 5 ऑफ इंट्रोडक्टरी माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज मार्केट इक्विलिब्रियम. दिस इज द पार्ट 2. एज इन पार्ट 1 वी हैव गॉन थ्रू सम ऑफ द बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ द मार्केट इक्विलिब्रियम, दैट दिस इज अ सिचुएशन व्यू. The demand and supply, both the things are equal at the equilibrium price, at the equilibrium quantity. Basically, what we have gone through, again I'm going to tell you that dx is equals to sx should be there. This particular situation is known as market equilibrium. All right? Or we can say that when both the market forces are equal, that particular point is known as market equilibrium. Apart from that, some of the situations related to shift in demand and shift in supply we have gone through. That suppose one the component, or we can say one of the market forces is constant and there is change in the another market force. So at that situation, how can we control the condition? How can we catch the equilibrium situation? Now we are going to talk about the extension part of the same. Basically, we will talk about some of the different cases where there will be the changes in both the things, maybe in supply and demand as well. Again, I'm going to tell you that a situation where demand and supply both are the equal, in that situation it is termed as market equilibrium. But the condition is that if dx is constant, that is demand of x product is constant and supply of x product is increasing, how can we control this? Hame yahan pe equilibrium leke aana hai beta. Demand constant, there is no change in demand, we are assuming that this is constant, but the change in supply is there. Change, basically there is increase, supply enhance ho rahi, increase ho rahi. So already I have told you beta ki jo bhi humne yahan pe price and demand, price and supply mein relations discuss kiye the, is chapters mein un relation ko hum just इनवर्स कर देते हैं. इनवर्स कैसे करेंगे बेटा? यहां पे ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू दैट देयर इज नेगेटिव रिलेशन बिटवीन प्राइस एंड डिमांड. ओके, नेगेटिव रिलेशन, बट व्हाट अबाउट रिलेशन बिटवीन डिमांड एंड प्राइस? दैट बिकम्स पॉजिटिव. वी नो दैट देयर इज पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड सप्लाई, बट व्हाट अबाउट द रिलेशन बिटवीन सप्लाई एंड प्राइस? It becomes negative. Means to say, basically I'm only going to tell you, if supply is increasing, that is what, both the things are not equal, mujhe ye wali condition chahiye, demand is equals to supply karna hai. Okay, but I am getting the condition demand is constant but supply is increasing, supply enhance ho rahi hai. Reason kya hai beta uska? Ki price bahut zyada increase ho chuki hai. Getting my point? Price increase ho rahi hai only due to the profit maximization. Sellers are selling the more product, they are supplying more of the units of the product. Kaise control karenge beta? Dekhiye, what I told ki yahan relation positive lekin yahan pe negative ho jata hai. Wo kaise? Agar product ki supply market mein increase ho rahi hai, so the reason is that, what is the reason behind that? Only the single reason ki unhe profit maximization gain ho raha hai. प्रॉफिट मैक्सिमम गेन हो रहा है, उस चीज को प्रिवेंट करने के लिए हमें प्रोडक्ट की सप्लाई को रिड्यूस करवाना है. रिड्यूस करने के लिए हमें उसकी प्राइस को भी डिक्रीज करना होगा. दैट मींस जो हम मेजर यहां पे यूज में लेंगे वो क्या होगा? पीएक्स विल रिड्यूस, पीएक्स विल रिड्यूस. डिमांड तो कॉन्स्टेंट, इसमें भी हम चेंजेस कुछ देख नहीं रहे. जैसे ही पीएक्स रिड्यूस होता है, सप्लाई भी रिड्यूस हो जाएगा और हमें प्रोडक्ट की प्राइस को उस कंडीशन तक रिड्यूस करना है जहां तक कि Sx is equals to dx ना हो जाए. हमें उस कंडीशन को गेन करना होगा जहां पे कि Sx is equals to dx ना हो जाए, तब तक हम प्राइस को रिड्यूस करते हुए चलेंगे. एंड देन ओनली वी विल गेट दिस कंडीशन, दैट इज dx is equals to Sx. ऐसे कुछ और केसेस को देखते बेटा हम यहां पे, जहां पे कि हमें इसी सिचुएशन को गेन करना है मार्केट इक्विलिब्रियम को. सपोज नाउ देयर इज अ कंडीशन व्हेन dx is reducing, just to focus here, demand of x product is reducing and supply of s product is increasing. देखिए बेटा, सबसे पहले हमें यहां पे इसके फंडा क्लियर करना होगा. क्या लॉजिक है, ऐसा क्यों हो रहा है? किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड रिड्यूस कब होती है?
कब होती है? एग्जैक्टली जब उसकी प्राइस एनहेंस होती है। जब प्राइस इंक्रीज होती है तभी प्रोडक्ट की डिमांड रिड्यूस होती है। अब एक बार इस वाले एस्पेक्ट को देखते हैं, हम सप्लाई को देखते हैं, कि प्रोडक्ट की सप्लाई क्यों इंक्रीज हो रही है? क्योंकि इस प्रोडक्ट की प्राइस इंक्रीज हो रही है। अगर मैं यहां पे एक फैक्टर और ले रहा हूं, प्राइस, ठीक है। अब देखिए यहां पे अगर प्राइस को मैं इंक्रीज कर देता हूं तो पहला रिलेशन प्राइस और डिमांड में देखिए, इफ प्राइस इंक्रीजेस डिमांड डिक्रीजेस, हेंस प्रूफ यहां हो गया इनका नेगेटिव रिलेशन, ठीक है। सेकंड देखता हूं, इफ प्राइस इंक्रीजेस सप्लाई ऑल्सो इंक्रीजेस, तो यहां रिलेशन का पॉजिटिव हो जाता है। अब बेसिकली देखा जाए तो इन दोनों का इक्वल ना होने का एक ही रीजन क्या है बेटा, दैट इज ओनली प्राइस। हमें क्या चाहिए? डी एक्स इज इक्वल टू एस एक्स चाहिए। ये इक्वल क्यों नहीं हो पा रहे हैं? ओनली ड्यू टू चेंज इन प्राइस, क्योंकि प्राइस में इंक्रीज हो रहा है। तो अगर अब मैं ऐसा करूं कि प्रोडक्ट की प्राइस को रिड्यूस कर देता हूं तो इसका इफेक्ट मुझे कहां का देखने को मिलेगा? पहली बात, प्रोडक्ट की प्राइस को अगर मैं रिड्यूस करता हूं तो डिमांड ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। प्राइस डिक्रीज की तो डिमांड इंक्रीज होती है, और इसका इफेक्ट मुझे सप्लाई पे देखने को मिलेगा कि सप्लाई भी डिक्रीज हो जाएगी। बट द पॉइंट इज दैट कि हमें प्रोडक्ट की प्राइस को कहां तक रिड्यूस करना है? अगर प्राइस 100 रुपीज थी तो उसको 99 करना है, 95 करना है, 80, 75, 50 कहां तक लेके आना है? जस्ट नोट इट डाउन कि हमें इसको वहां तक रिड्यूस करना होगा जब तक कि हमें फिर से यही वाली सिचुएशन गेन ना हो जाए। हमें जब तक dx इज इक्वल टू sx ना गेन हो जाए तब तक हमें प्राइस को रिड्यूस करना होगा। तो ये कुछ ऐसे मेजर्स है जहां पे कि बेटा आपको अपना माइंड यूज करना होगा, आपको इनको रटने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। आप ये ना सोचें कि जैसे बुक में कंडीशन दे रखी बस उसको एज इट इज मैं लर्न कर लूं और प्रेजेंट कर दूं, जी नहीं। क्योंकि एग्जाम में बेसिकली इससे रिलेटेड आपके पास कुछ कंडीशन आती है, कुछ पर्टिकुलर सिचुएशन होती है जिनको कि आप खुद ही मेजर कर सकते हैं, खुद ही आप उन्हें अपने आप क्रिएट कर सकते हैं। तो जब भी इस तरह के अगर आपके पास क्वेश्चंस आते हैं इन लैंग्वेज और जैसे भी न्यूमेरिकल वाइज कि प्राइस ऐसी है, डिमांड ऐसी और सप्लाई ऐसी, तो कैसे कंट्रोल किया जाए, मार्केट इक्विलिब्रियम को कैसे गेन करना है, तो आप एक बार इस तरह से चार्ट बना के देखिए। आप देखिए कि आपको कंडीशन क्या दी गई है, आई मीन एग्जाम में जो आपको कंडीशन दी वो क्या है, और उस कंडीशन को कंट्रोल कैसे करें ताकि हमें dx इज इक्वल्स टू sx गेन हो जाए। ये वाला केस आपको क्लियर है। अब चलते हैं नेक्स्ट केस पे, जहां पे मैं डिमांड को इंक्रीज कर रहा हूं और सप्लाई को रिड्यूस कर रहा हूं। ओके, नाउ थिंक अबाउट दिस। अभी भी क्या हो रहा है बेटा, दोनों बैलेंस्ड नहीं है, मींस डिमांड इंक्रीज हो रही है और सप्लाई डिक्रीज हो रही है। अब इसका पहले मैं प्राइस के साथ रिलेशन चेक करता हूं, ठीक है। प्राइस के साथ रिलेशन चेक करते हैं कि किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड कौन सी कंडीशन में इंक्रीज होती है? एग्जैक्टली जब उसकी प्राइस रिड्यूस होती है, ठीक है। कंज्यूमर का वेलफेयर क्या होता है कि जब किसी प्रोडक्ट की प्राइस रिड्यूस होती है तो इंक्रीज द डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट। सप्लायर के बारे में देखें बेटा, तो सप्लाई पे इसका क्या इफेक्ट हो रहा है? अगर प्राइस रिड्यूस होती है तो सप्लाई भी रिड्यूस होती है। इट मीन्स बोथ द थिंग्स आर नॉट बैलेंस्ड, अभी भी दोनों इक्वल नहीं है। हमें क्या चाहिए? dx इज इक्वल टू sx। अब क्या मेजर यूज मिलेंगे? जस्ट इसका अपोजिट कर दिया जाएगा। अपोजिट कैसे? px विल इंक्रीज। अगर मैं प्राइस को इंक्रीज कर देता हूं तो अब यहां पे क्या इफेक्ट होगा बेटा? डिमांड अपने आप कंट्रोल हो जाएगी, डिमांड ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगी, क्योंकि जैसे ही प्राइस इंक्रीज होगी मैनी ऑफ द प्रोड्यूसर्स विल प्रिवेंट टू परचेज दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट, सो dx विल रिड्यूस। एंड व्हाट अबाउट sx? इट विल इंक्रीज, क्योंकि प्राइस इंक्रीज होने से सप्लाई क्या होता है? इंक्रीज हो जाता है, ठीक है बेटा। लेकिन कहां तक किया जाए? अगेन द क्वेश्चन अराइजेस कि प्रोडक्ट की प्राइस को कहां तक इंक्रीज किया जाए? टिल द टाइम वी डोंट गेट dx इज इक्वल टू sx, तब तक हम इसको पर्टिकुलर मेजर को यूज में लेंगे। और आप कुछ ऐसा भी प्रेजेंट कर सकते हैं दैट इफ px इंक्रीजेस देन टू इफेक्ट्स विल बी शोन देयर, द वन इफेक्ट विल बी dx विल डिक्रीज एंड sx विल इंक्रीज, और ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएंगे, दोनों मैच हो जाएंगे और वी विल गेट द इक्विलिब्रियम क्वांटिटी हियर। नाउ द लास्ट बट नॉट द लीस्ट पॉइंट ऑफ द चैप्टर इज प्राइस सीलिंग एंड प्राइस फ्लोर। इनमें से बेटा एग्जाम में आपका क्वेश्चन ज्यादातर आ चुका है,
और नो डाउट जब ये माइक्रो इकोनॉमिक्स क्लास 12 का पार्ट हुआ करता था तो बोर्ड में भी इससे रिलेवेंट काफी बार क्वेश्चंस आ चुके हैं. दैट इज व्हाई फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू पुट दैट एज इंपॉर्टेंट. ओके, यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट होता है प्राइस सीलिंग एंड प्राइस फ्लोर में. ठीक है, देखिए बेटा यहाँ क्या गिवन, इट इज नॉट वेरी अनकॉमन टू कम अक्रॉस इंस्टेंसेज वेयर गवर्नमेंट फिक्सेस अ मैक्सिमम अलाउएबल प्राइस फॉर सर्टेन गुड्स. I mean, in economy, there are so many products that can be consumer products, that can be intermediate goods. For those, government only fixes the price. Jin products ki price ko fix karne ka right sirf government ke paas hi hota hai. The government imposes upper limit on the price of a good or service is called price ceiling. Dekhi beta, yahan se underline kijiye isko. The government imposed upper limit on the price of a good or service is called प्राइस सीलिंग. सील क्या होता है बेटा? सीलिंग, दैट द अपर पार्ट. ठीक है, किसी भी रूम की सील क्या होती है बेटा? द अपर पार्ट ऑफ द रूम. तो वो यही कह रहा है, किसी भी प्रोडक्ट की एक अपर लिमिट को फिक्स करना, और यू कैन से दैट मैक्सिमम प्राइस को फिक्स करना ही होता है प्राइस सीलिंग. किससे अबव प्राइस गेन नहीं की जा सकती किसी भी प्रोडक्ट की, चाहे डिमांड और सप्लाई कैसी भी हो. ठीक है, प्राइस सीलिंग इज जनरली इम्पोज्ड ऑन नेसेसरी आइटम्स. देखिए, कुछ नेसेसरी आइटम्स होते हैं सच एज व्हीट, राइस, केरोसिन, शुगर एंड इट इज फिक्स्ड बिलो द मार्केट डिटरमाइंड प्राइसेस एट द मार्केट डिटरमाइंड प्राइस. सम सिलेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन विल नॉट बी एबल टू अफोर्ड दीज गुड्स. दैट इज वेरी कॉमन थिंग. आपको पता है बेटा कि जैसे व्हीट है, केरोसिन है, इसको कोई भी अपनी मर्जी से प्राइस को इंक्रीज डिक्रीज करके सेल परचेज नहीं कर सकता है. ये वो प्रोडक्ट्स होते हैं जिनकी प्राइस को गवर्नमेंट फिक्स करती है, कहाँ कितनी सब्सिडी देनी है, दैट ऑल द थिंग्स विल बी डिसाइडेड बाय गवर्नमेंट ओनली. बट द मोटिव ऑफ द गवर्नमेंट इज पब्लिक वेलफेयर. गवर्नमेंट क्या चाहती है? पब्लिक वेलफेयर. और वो ये चाहती है कि पॉपुलेशन का हर एक सेक्शन उस प्रोडक्ट को इजी गोइंग कंज्यूम कर सके. अब जैसे बात करते हैं बेटा केरोसिन के बारे में, तो जो गवर्नमेंट केरोसिन प्रोवाइड करवाती है एट द राशन शॉप्स एंड ऑल, वो किन के लिए करवा रही है? ओनली बीपीएल पर्संस, बिलो द पॉवर्टी लाइन दोज़ हु आर, उनको गेन करवा रही है. वो क्यों? क्योंकि वो इजी गोइंग अदर टाइप्स के फ्यूल्स को मार्केट से परचेज नहीं कर पा रहे हैं, कंज्यूम नहीं कर पा रहे हैं. और कुछ ऐसे लोग जो कि आज भी वो जो चूल्हा वाला वर्क होता है उसको आज भी यूज में ले रहे हैं, दे रिक्वायर सच टाइप ऑफ केरोसिन एंड ऑल, तो उनको वो राशन शॉप से प्रोवाइड होगा, लेकिन उसकी प्राइस के अंदर कोई भी इंक्रीज या डिक्रीज नहीं होगा अनटिल एंड अनलेस गवर्नमेंट उस चीज के लिए परमिशन ना दे दे. अपार्ट फ्रॉम दैट, गैस सिलेंडर्स, ठीक है, जो डोमेस्टिक बेसिस पे हम गैस सिलेंडर्स को यूज में लेते हैं, उसकी भी प्राइस को गवर्नमेंट डिसाइड करती है. उसमें भी कोई भी प्राइवेट एजेंसी या कोई भी पर्सन अपनी मर्जी से इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकता है. हाँ जी, ब्लैक वाले पार्ट को बेटा यहाँ इंक्लूड मत करना कि ब्लैक मार्केटिंग होती है, ब्लैक में लोग उसको सेल एंड परचेज करें, उसको हम यहाँ पे इंक्लूड नहीं करेंगे. हम यहाँ पे बात करें प्राइस सीलिंग के बारे में, एक ऐसी लिमिट गवर्नमेंट डिसाइड करती है जिसको कि हर एक पर्सन, हर एक सेक्शन ऑफ द पॉपुलेशन कैन अफोर्ड दिस इजिली. आगे में गिवन है, लेट अस एग्जामिन द इफेक्ट्स ऑफ प्राइस सीलिंग ऑन मार्केट इक्विलिब्रियम थ्रू द एग्जांपल ऑफ मार्केट फॉर व्हीट. अब यहां में बेटा एक व्हीट का एग्जांपल दिया गया है और इस एग्जांपल के बेसिस पे एक्सप्लेन किया जाएगा कि किस तरह से प्राइस सीलिंग को गवर्नमेंट फिक्स कर देती है. फिगर 5.7 टॉकिंग अबाउट दिस फिगर, ओके, शोज द मार्केट सप्लाई कर्व दैट इज एसएस. ये आपको दिख रहा बेटा यहां से यहां तक जो मैप कर्व है, दैट इज मार्केट सप्लाई कर्व. It is upward always, okay? And market demand curve DD for wheat. और ये जो आपको demand curve दिख रहा है, that is DD, demand curve, downward sloping है ये, okay? The equilibrium price and quantity of wheat are P and Q respectively. Equilibrium जहाँ पे कि दोनों ही points market forces intersect होते हैं. This you can see कि ये हमारे लिए equilibrium level होगा and this will be the equilibrium quantity and this is the equilibrium price. ठीक है बेटा, ये चीज़ already हम discuss कर चुके हैं पहले भी. When the government imposes price ceiling, अब government ने price ceiling को start किया है at PC, this is here, ठीक है, price को reduce कर दिया है government ने, so that people can afford the things easily. ठीक है, which is lower than the equilibrium price level. पहले प्राइस यहां हुआ करती थी, रिड्यूस करके पीसी किया है, प्राइस तो रिड्यूस हुई है बेटा, एक तरह से गवर्नमेंट को या जो भी सप्लायर्स उनको लॉस तो है, बट स्टिल यू कैन सी जो क्वांटिटी, उस पे क्या फैक्ट देखने को मिला हमें,
इक्विलिब्रियम प्राइस लेवल देयर विल बी एन एक्सेस डिमांड फॉर द व्हीट इन द मार्केट एट दैट प्राइस, जो मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं कि दैट इफ प्राइस रिड्यूसेस देन डिमांड इंक्रीजेस, और जो इंक्रीज होती डिमांड है वो हमें क्या रिप्रेजेंट कर रही है, एक तरह से एक्सेस डिमांड को रिप्रेजेंट करेगी ये कि डिमांड पहले से प्रोडक्ट की एनहेंस हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। वही हमें यहां पे बेटा ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना होगा। दिस यू कैन सी द फर्दर थिंग कि जैसे ही पीसी किया विच इज लोअर देन द इक्विलिब्रियम प्राइस लेवल, दे विल बी एक्सेस डिमांड फॉर व्हीट इन द मार्केट एट दैट प्राइस। द कंज्यूमर्स डिमांड क्यूसी, कंज्यूमर क्या डिमांड करेंगे बेटा क्यूसी। पहले यहां था इक्विलिब्रियम, अब कहां पहुंच जाएगा आगे, क्योंकि प्राइस रिड्यूस हुई है और प्राइस रिड्यूस होने की वजह से डिमांड शिफ्ट होती है राइटवर्ड। ओके, क्यूसी किलोग्राम्स ऑफ व्हीट वेयर एज द फर्म सप्लाइज क्यूसी डैश किलोग्राम्स, लेकिन क्या कहा है कि जो फर्म है वो सिर्फ इतना ही सप्लाई कर रही है। रीजन क्या है, जैसे ही प्राइस रिड्यूस हुई है, प्राइस में रिडक्शन हुआ है, सप्लायर्स स्टॉप द सप्लाई, उन्होंने प्रोडक्ट को सप्लाई करना मार्केट में रिड्यूस कर दिया है, बिकॉज दे आर नॉट गेटिंग द अफोर्डेबल थिंग्स ओवर देयर और प्रॉफिट रिड्यूस हो गया है, दैट इज व्हाई उन्होंने इसको क्यूसी की जगह क्यूसी डैश ही सप्लाई किया है। हेंस थ्रू द इंटेंशन ऑफ गवर्नमेंट वॉज टू हेल्प द कंज्यूमर्स। अब यहां जो गवर्नमेंट ऐसा किया, गवर्नमेंट का इंटेंशन क्या था बेटा, गवर्नमेंट क्या चाहती थी, ताकि जो कंज्यूमर्स है उनका वेलफेयर हो सके, इजिली हर एक कंज्यूमर ऑफ द इकोनॉमी कैन कंज्यूम द प्रोडक्ट्स, वो इजिली प्रोडक्ट्स को परचेज कर सकेंगे। बट यहां तो क्या हुआ, सप्लाई ही रिड्यूस हो जाती बेटा। ओके, इट कुड एंड अप क्रिएटिंग शॉर्टेज ऑफ व्हीट, हाउ इज द क्वांटिटी ऑफ व्हीट क्यू सी डैश देन डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द कंज्यूमर्स। वन वे ऑफ डूइंग दिस इज टू डिस्ट्रीब्यूट इट टू एवरीवन थ्रू अ सिस्टम ऑफ रैशनिंग। अब क्या किया जाएगा, इसको रैशनलाइज किया जाएगा, मीन्स जो भी प्रोडक्ट है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा इन ईच एंड एवरी पर्सन। जैसे मान लीजिए वन सेक ऑफ व्हीट इज देयर, फाइन, लेकिन कंज्यूमर्स बहुत सारे हैं, अब उनको कैसे दिया जाए, कुछ रैशनिंग की जाएगी इसकी कि 2 kg ईच पर्सन दिया जाए, 1 kg ईच पर्सन दिया जाए, दैट विल बी डिसाइड बाय गवर्नमेंट ओनली। और उस चीज को कैसे डिसाइड कर सकती है गवर्नमेंट, थ्रू अ सिस्टम ऑफ रैशनिंग, रैशन कूपन्स आर इश्यूड टू द कंज्यूमर्स सो दैट no individual can buy more than a certain amount of wheat, and this stipulated amount of wheat is sold through ration shops which are called fair price shop. Isko underline kijiyega beta yahan se ki fair price shops kya hoti hai, jo ration shops hoti hain, government inko start karti hai, in pe control 100% government ka hi hota hai, koi bhi private person isko easy going start nahi kar sakta hai. Okay, government ne kya kiya beta, iske liye ek ticket ya ek coupon issue kiya jisko ki hum ration card kehte hain na, देखोगा आप लोगों ने भी राशन कार्ड होता है, उस राशन कार्ड के बेसिस पे ही हर एक पर्सन इसको परचेज कर सकता है। जिसके पास राशन कार्ड नहीं है, फॉर्मेलिटीज कंप्लीट नहीं है, दे पीपल विल नॉट बी एबल टू परचेज द प्रोडक्ट फ्रॉम दैट शॉप। और हाँ, यहाँ पे प्रोडक्ट सब्सिडाइज होता है। सब्सिडाइज कैसे, ये आपको पता होगा बेटा कि अभी भी हमारी कंट्री में गवर्नमेंट वीट सप्लाई कर रही है टू दो पीपल दोज वर नॉट एबल टू परचेज द प्रोडक्ट फ्रॉम द मार्केट, तो उनके लिए 2 rupees पर kg वीट प्रोवाइड करवाया जाता है, और हर एक पर्सन के लिमिट फिक्स्ड है दैट ईच एंड एवरी पर्सन विल बी गेटिंग 5 kg ऑफ 1 month। ठीक है, अब मान लीजिए कि एक फैमिली में 5 members आ दे हो, ठीक है, सो दे विल गेट 25 kg। ठीक है, 5 kg मल्टीप्लाई बाय 5 persons इज इक्वल्स टू 25 kg दे विल गेट फॉर दियर फैमिली, और उनको पेमेंट कितना करना पड़ेगा, ओनली 50 rupees, क्योंकि 2 rupees पर kg गवर्नमेंट प्रोवाइड करवा रही है। सो दिस वॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ वॉट, दिस वॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइज सीलिंग। अब नेक्स्ट जो हमारे पास पार्ट आता है बेटा वो है हमारा प्राइज फ्लोर, और जो कि इसका एक अपोजिट पार्ट होता है। देखते बेटा यहां क्या बताया गया हमें, फॉर सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज फॉल इन प्राइस बिलो पर्टिकुलर लेवल इज नॉट डिजायरेबल एंड हेंस द गवर्नमेंट सेट्स फ्लोर्स और मिनिमम प्राइजेस फॉर दीज गुड्स एंड सर्विसेज। यहां भी वही कॉन्सेप्ट की बात की जा रही है बेटा, क्या होगा यहां पे भी कि कुछ ऐसे प्रोडक्ट जिनकी की प्राइस में अपनी मर्जी से चेंजेस नहीं किए जा सकते, और वी कैन सी दैट 100% कंट्रोल गवर्नमेंट का होता है। द गवर्नमेंट इंपोज्ड लोअर लिमिट, पहले कौन सी की थी अपर, अब हो जाएगी लोअर, फ्लोर मींस लोअर पार्ट, ठीक है, ऑन द प्राइस दैट मे बी चार्ज्ड फॉर अ पर्टिकुलर गुड और सर्विस इज कॉल्ड प्राइस फ्लोर। मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट मार्क करना बेटा इसको भी, यहां से भी क्वेश्चन बनता है।
most well known example of imposition of price floor are agricultural price support programs and the minimum wage legislation. एग्जाम्पल दिया गया कि जितने भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स होते हैं इनकी प्राइस को भी गवर्नमेंट खुद ही फिक्स करती है, चाहे कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है एग्रीकल्चर से रिलेवेंट, वीट कैन बी देयर, राइस कैन बी देयर, जो अभी जस्ट हमने देखा है प्राइस सीलिंग में भी. थ्रू एन एग्रीकल्चर प्राइस सपोर्ट प्रोग्राम द गवर्नमेंट इम्पोजेस अ लोअर लिमिट ऑन द परचेज प्राइस फॉर सम ऑफ द एग्रीकल्चर गुड्स एंड द फ्लोर इज नॉर्मली सेट एट अ लेवल हायर देन द मार्केट डिटरमाइंड प्राइस फॉर दीज गुड्स. गवर्नमेंट प्रॉफिट की बात करिए अब सप्लायर्स के लिए, पहले कंज्यूमर्स का बेनिफिट था, अब सप्लायर्स का बेनिफिट हो जाता है. सिमिलरली थ्रू द मिनिमम वेज लेजिस्लेशन द गवर्नमेंट इंश्योर्स दैट द वेज रेट ऑफ लेबर्स डज नॉट फॉल बिलो अ पर्टिकुलर लेवल एंड हियर अगेन द मिनिमम वेज रेट इज सेट अबव द इक्विलिब्रियम वेज रेट. देखिए यहां पर क्या कहा गया है बेटा, एक मिनिमम प्राइस फिक्स कर दी जाती है कि इतना तो पे करना ही पड़ेगा. जैसे लेबर वर्कर्स होते हैं ना, मान लीजिए उनको गवर्नमेंट इस तरह से कह देती है दैट यू विल बी गेटिंग मिनिमम 400 रुपीज फॉर अ डे. ठीक है, एक लेबर क्लास वर्कर के लिए गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा सर्कुलर निकाल दिया है इनके यूनियन के थ्रू कि इनको कम से भी कम 400 रुपए तो एक दिन के दिए ही जाएंगे और दे विल बी वर्किंग फॉर मे बी 6 hours, 7 hours अ डे. और अगर आप इससे ज्यादा काम करवाते हैं सो यू विल हैव टू पे मोर अमाउंट. तो मिनिमम कितना कर दिया, 400 दे विल गेट. तो वो किसका वेलफेयर है, लेबर वर्कर्स का. अदरवाइज तो लोग क्या करेंगे, एक्सप्लॉइटेशन, दे विल बी हायरिंग देम मे बी विद 300 रुपीज, 350, 200 एंड सो ऑन. जैसे भी सुटेबिलिटी होती है लोग उनको वैसे हायर कर लेंगे. लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पे किसका बेनिफिट सोचा बेटा, लेबर वर्कर्स का सोचा है सो दैट दे कैन इवन गेट देयर लाइवलीहुड इजी गोइंग. ओके, नाउ सी हियर figure 5.8 shows the market supply and market demand curve for the commodity. There you can see ye jo figure 5.8 hai beta express karta hai isi cheez ko. theek hai, kaha gaya yahan pe that commodity on which price floor is imposed, the market equilibrium here would occur at price p. hame yahan pe kaun si price di gayi beta, this p. theek hai, ye p hame yahan jo bata raha hai that is the equilibrium price in itself. The market equilibrium here would occur at price P and quantity Q. Yeah. So this will be the equilibrium point. ठीक है, जहां पे equilibrium price and equilibrium quantity gain हो रही है, that point will be as equilibrium. But when the government imposes a floor higher than the equilibrium price, that is PF. अब PF कर दिया, प्राइस को इंक्रीज किया, सीलिंग में रिड्यूस किया था, यहां पे प्राइस को इंक्रीज किया है. नाउ व्हाट विल बी द फैक्ट, जैसे ही प्राइस इंक्रीज होती है दे विल बी इंक्रीज इन व्हाट, क्वांटिटी. ठीक है, देखिए क्या कहा गया यहां पे, द मार्केट डिमांड एस क्यू एफ. अब क्यू एफ हो जाती है, डिमांड रिड्यूस हो जाएगी बेटा, है ना, प्राइस इंक्रीज होने से डिमांड रिड्यूस बट सप्लाई इंक्रीज हो जाती है. वेयर एज फर्म्स वॉन्ट टू सप्लाई क्यू एफ डैश, सप्लाई कितना हो रहा है बेटा QF dash. वो क्यों, क्योंकि प्राइस इंक्रीज हुई है, सप्लायर्स के लिए बेनिफिशियल पॉइंट हो गई है, thereby leading to an excess supply. अब क्या होगा, सप्लाई एक्सेस, जबकि डिमांड कितनी आ रही है, इतनी, और सप्लाई कहां पहुंच गई है, यहां तक. तो ये कंडीशन कौन सी हो जाती है, एक्सेस सप्लाई, पहले से ज्यादा सप्लाई होती जा रही है. ठीक है, मार्केट टू QF टू QF dash, यहां से यहां पहुंच जाती है ये. इन द केस ऑफ एग्रीकल्चर support to prevent price from falling because of excess supply, government needs to buy the surplus at the predetermined price. अब देखिए बेटा ऐसी condition में क्या होता है, supply तो हो रही है market में लेकिन product की demand नहीं हो रही है, तो ऐसी condition में government क्या करती है, supplier से product को purchase कर लेती है. government has to purchase, आप ये मान लीजिए कि करना ही पड़ेगा, otherwise जब market में कोई purchase नहीं करेगा, consumers नहीं purchase कर रहे हैं, तो जो सप्लायर है उसके लिए तो एक तरह से लॉस कंडीशन ही है, वो अपने प्रोडक्ट का क्या करेगा. एग्रीकल्चर प्रोडक्ट कोई बहुत ज्यादा ड्यूरेबल भी नहीं होता है, या ये हो सकता है कि बहुत सारे वर्कर्स के पास या काफी सारे फार्मर्स के पास स्टोरेज फैसिलिटी नहीं होती, यार्ड्स नहीं होते हैं, तो गवर्नमेंट उसको परचेज कर लेती है. जब मार्केट फिर से नॉर्मल हो जाता है, नॉर्मलाइजेशन किया जाता है, देन उसके बाद गवर्नमेंट फिर उसको फर्दर सप्लाई करना स्टार्ट कर देती है. और इसमें एक बेनिफिट ये जरूर हो सकता है कि जो सप्लायर्स हैं अगर वो इस प्राइस पे इंडिविजुअली मार्केट में आके प्रोडक्ट को सेल करते तो शायद बायर्स उससे परचेज ना करते,
लेकिन जब उन्होंने इसी प्रोडक्ट को गवर्नमेंट को सेल कर दिया, सो इवन दे गेट द प्रॉफिट, उन्हें भी इस चीज से प्रॉफिट गेन हो जाता है. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द चैप्टर नंबर 5, मार्केट इक्विलिब्रियम. आई होप द ऑल द थिंग्स आर क्लियर टू यू ऑल. सो दिस इज ऑल अबाउट टुडे. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल दैट टाइम टेक केयर. बाय बाय एवरीवन.